कभी सोचा है गली के कुत्ते रात में आप पर ही क्यों भौंकते हैं? गली के कुत्ते दुनिया को हमारे जैसे नहीं देखते। रात में उनकी सुनने की ताकत बहुत तेज हो जाती है। वो छोटी छोटी आवाजें भी सुन लेते हैं जो हमें सुनाई नहीं देती। अगर आपका चलने का तरीका अलग हो या आपकी स्मेल उन्हें अजीब लगे तो वो तुरंत अलर्ट हो जाते हैं और भौंकने लगते हैं। तो वो बेवजह नहीं भौंकते, उन्हें लगता है आप ही सस्पिशियस हो। सच बताओ, क्या कभी कुत्ते आप पर बिना वजह भौंके हैं?